बातें बदलनी है दुनिया और तुम्हें बदलने हैं घर। करने से बातें हो जाती हैं ताजा, वो यादें कि कैसे करा मैंने शुरू था तब। कोई नहीं था मेरे साथ में रोने को, आईने में बैठा गुरु था बस। कहते थे लोग तेरे बस की नहीं था, मेरा दिल भी नादान था, मानता सच। पर कुछ नहीं ऐसा जो तू नहीं कर सकती, अब कहता है आईना, कहते हैं बड़ी बातचीत इंडस्ट्री के लोगों से, पूरी पिक्चर बची है अभी प्रोमो देख। मेरे किस्से सुनोगे तो रो दोगे, लश्करी खुशी बकचोदी दोनों से भली बात थी। हमें रोका था बहुतों ने, परिवार कुछ मुझे तुम क्या रोकोगे। बिस्तर बना देंगे नोटों के अगर मैंने